क्यों आई हैं? यहाँ हमरा गांव कटी रहल छै सब, इतना हमरा के कोई देखे वाला नहीं छै। बाढ़ में पूरा गांव बह हाँ, कितना गांव कटी गिरी गेले, हमरा के जगह जमीन भी गिरी गेले सब। कहाँ रहबे, बाल बच्चा कितना तकलीफ छै। ना हमरा के क्षति, ना हमरा के बाढ़ पीड़ित के पैसा मिले छै। हम शांति देवी छै के हमरा बाढ़ पीड़ित के कभी पैसा नहीं मिले छै। गांव घर सब पूरा कटी गेले। विधायक कुछ कर ना कर रहा है। विधायक कुछ नहीं सुनी रहलो छै। विधायक आवे छै देखि जाय छै, कुछ नहीं सुनै छै। मुखिया मुखियो भी कुछ नहीं करे छै। मुखियो भी कुछ नहीं करे छै। जमीन नहीं है, अब घर कट जाएगा, खेत कट गया, कहाँ पे रहेगा।